Good morning everyone, this is Ani Ray from Muscle Clinic. Right now I'm at Dr. Babasaheb Ambedkar International Airport, Nagpur, going to the city of joy, Kolkata for my business trip. Let's check out Kolkata from my eyes. Ki dada kemon acho? Stay tuned with us. A few moments later. So guys, finally we reached to city of joy, Kolkata. I'm with my चड्डी बड्डी friend सुमन और पीछे अमित भैया फेस तो दिखाइए। पहुंच गए। ये जो है, ये शख्स जो है, ये नागपुर के सबसे बेस्ट डेकोरेटर है। तो आप लोगों में से किसी को भी अगर कुछ भी फंक्शन करना रहेगा, इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनको करिए। अभी एक्सप्लोर करेंगे, अभी एक मीटिंग है, उसके बाद इसके साथ हम लोग करेंगे एक्सप्लोर कोलकाता अच्छे से। देखते हैं क्या दिखाता है कोलकाता में। बहुत साल पहले इसको नागपुर से भगा दिए थे, अब ये आ गया वापस, अभी कोलकाता में सेट हो गया। So guys, right now we are at like India's first floating market. So and he's the guy. His name is Shaunab. I met him like 2-3 years back for an event because I used to do event management that time. So इसने मुझे दिखाया था कि बांग्ला मूवी क्या होता है. And I started watching बांग्ला movies like 3-4 years back. तो उसके बाद मुझे बांग्ला कल्चर के बारे में, आई एम बंगाली बट आई हैवंट सीन बांग्ला मूवीज़, तो उसके बाद मुझे पता चला बांग्ला मूवीज़ कितनी अमेजिंग होती है। एंड ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट कोरियोग्राफर इन कोलकाता एंड वी कीप डूइंग वर्क लाइक फॉर माई इवेंट्स एंड ऑल। तो आज इन्होंने मुझे घुमाने के लिए लाया कि यहाँ पर कैसे कैसे होता है, तो ये मुझे दिखाता, आपको अच्छे से दिखाता हूँ। ये है पीछे जो है मेरे फ्लोटिंग मार्केट है, जैसे आपके नॉर्मल मार्केट्स होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, आपका जो भी चीज़ें आपको ख़रीदना है, चाहे वो फ्रूट्स हो, वेजिटेबल्स हो, फिश हो, स्पेशली फ़िश, तो मतलब आपको नाव के ऊपर ही फ़िश मिल जाएगा, और साथ में जो भी किराने का सामान हो सब कुछ यहाँ पर मिल जाता है। बहुत ही अमेजिंग है और इंडिया का फर्स्ट है। तो इसमें कैसा है कि बहुत अमेजिंग तरीके से बनाया हुआ है। यहाँ पर पहले नॉर्मल से स्टोर्स होते थे, उनको निकाल के ये चीज़ बहुत सुंदर बनाया हुआ है। मैं आपको डिटेलिंग में दिखाता हूँ। और अभी आफ्टरनून का टाइम है, 10 बजे लाइक क्लोज है, बट हमने रिक्वेस्ट किया तो हमको शूट करने दे रहे हैं यहाँ पर, तो देखते हैं। आप यहाँ से करते हैं शॉप कभी कभी आके? कभी कभार। क्या क्या मिलता क्या है यहाँ पर स्पेशली? फिश मिलता है आपको, फ्रूट्स वेजिटेबल्स। अभी तो रिसेंटली कपड़े भी मिल रहे थे। अच्छा, कपड़े भी मिलते हैं। पानी के ऊपर शॉपिंग करने में क्या मज़ा आएगा, सोचिए आप लोग। तो ऐसा होना चाहिए था कि आपके पास खुद को एक बोर्ड दे देना चाहिए और उसमें जाके अंदर जाके आप शॉप करो। तो बैंकॉक में जैसा है, बैंकॉक में जैसा है, तो वैसा होता तो और मज़ा आता। खैर इंडिया के हिसाब से बहुत ही अमेजिंग है। मैंने तो पहली बार ऐसा कुछ देख रहा हूँ, शायद मतलब कहीं है ही नहीं ना, फर्स्ट है। हाँ, ये देख, आप स्टोर देख सकते हैं कैसा है यहाँ पर का, नाव के ऊपर कम्प्लीटली। मतलब घूमने में ही लाइक मज़ा आ रहा है यहाँ पर, बिकॉज देखिए ना, आप पीछे का व्यू देखिए। आप जैसा हम लोग चल रहे हैं यहाँ पर, तो सारे नाव ही नाव है यहाँ पर, और बहुत अच्छा दिख रहा है, लाइक फील गुड फैक्टर है। बस थोड़ी सी गर्मी है यहाँ पर। और हम लोग जैसे, मैं नागपुर से बिलोंग करता हूँ, आप लोगों को पता ही है, तो नागपुर में क्या होता है, जो हीट रहती है ना, वो लगती है, आपको लगती है और आपका स्किन जल जाएगा, इतना गर्मी होता है, लेकिन पसीना नहीं आता। लेकिन यहाँ पर आप कैसे भी रहेंगे, आपको बहुत पसीना आएगा, बहुत ज़्यादा, कोलकाता में। खैर यही तो स्पेशलिटी है कोलकाता की, और इस वजह से लोगों की स्किन भी अच्छी रहती है। स्वेट बहुत करते हैं और पानी भी इस वजह से पीना पड़ता है, बिकॉज बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। और एक सबसे अच्छी बात है, प्रोटीन रिच फूड खाते हैं। मिठाई तो खाते ही है, वो अलग बात है, बट अपार्ट फ्रॉम दैट कि बचपन से ही फिश इतना खाते हैं इन लोग। मतलब जो भी मैं बंगाली फ्रेंड्स हैं मेरे, तो उनमें कैसा होता है कि फ़िश के बिना उनका, या कोई भी नॉन वेज के बिना उनका खाना होता ही नहीं है। जितने मील भी दिन में खाएंगे, मेरा डार्क आ गया फेस, तो जितने भी मील्स खाएंगे वो नॉन वेज ही खाते हैं। और ऐसा शौनब भी बोलता है, शौनब पेट दुखता है ना शायद वेजिटेरियन खाना खाने से ऐसा मेरा फ्रेंड बोलता था, शायद ये भी, इसको भी ऐसे ही होता होगा। अमेजिंग प्लेस। हम लोग अभी और करेंगे बहुत सारी जगह हंट, अच्छी जगह, तो देखते हैं और क्या क्या है यहाँ पर। गाइस, मैं हूँ अगेन शौनब के साथ, बिकॉज आज दिन भर मैं इसके साथ ही घूमने वाला हूँ।
तो अगर आपको रियल कोलकाता देखना है ना तो आप कार में घूमोगे, आपको मज़ा नहीं आएगा। तो मैं रिक्शा में चढ़ा हूँ बिकॉज यहाँ की गलियाँ छोटी छोटी गलियाँ और शॉर्टकट आपको जल्दी पहुँचना है तो आपको रिक्शा ही प्रेफर करना पड़ेगा। और एक जो फेमस चीज़ है दैट इज़ हाथ रिक्शा, जो हाथ से खींचते हैं वो नॉर्थ कोलकाता में ज़्यादा होता है। अब मुझे ऐसे अगर मैंने शौनम ने मुझे बोला कि भाई दादा आपको अगर रियल लाइक कोलकाता देखना है, आपको ऐसे रिक्शा में घूमना है, ट्रेन में घूमना है, बिकॉज यहाँ ट्राम में इज अनदर थिंग। और जो यहाँ का जो मेट्रो है दैट इज़ द इंडियाज़ फर्स्ट मेट्रो रेल। तो हम लोग अभी जा रहे हैं रिक्शा गाड़ी में करके, हम लोग जाएंगे पहले ट्रेन में चढ़ेंगे, वहाँ की जो फर्स्ट मेट्रो रेल था इंडिया का, वहाँ जाएंगे, वहाँ से फिर एक्सप्लोर करेंगे अच्छे से। ये देखिए बड़ा मज़ा आ रहा है, बहुत सालों बाद मैं रिक्शा में चढ़ रहा हूँ। इट्स बीन एटलीस्ट लाइक मोर देन लाइक 10-15 ईयर्स मैं चढ़ा ही नहीं हूँ रिक्शा पे, बिकॉज लाइफ देखिए पीछे से रेल जा रहा है और लाइफ इतने बिजी हो गई है ना, लेकिन हमारा जो ऑथेंटिसिटी है वो धीरे धीरे हम लोग लाइक लूज कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कभी कभी ऐसी चीज़ें भी करनी चाहिए लाइफ में, और जिन्होंने नहीं किया तो वो ज़रूर करिए, बहुत मज़ा आता है। तो चलते सीधे तो अभी हम लोग मेट्रो स्टेशन से निकल गए बाहर। प्लैनेट करके जो जगह है वहाँ पर घूमने के लिए आए। स्ट्रीट मार्केट है और खूब सारी अच्छे स्टोर्स है, खाने के लिए बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं। काठी रोल यहीं पर इन्वेंट हुआ था, शौनक बता रहा था, तो अभी निज़ाम्स में, तो वहाँ पर जाएंगे अभी और एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे क्या क्या मिलता है यहाँ पर। मार्केट प्लैनेट मार्केट, यहाँ पर बहुत अच्छी चीज़ें काफ़ी लाइक सस्ते रेट में मिलता है और नए फैशनेबल जो भी चीज़ें स्पेशली फॉर गर्ल्स। हाँ, ये आपको बार्गेन ना, अगर कुछ भी खरीदना है आपको बार्गेन करना पड़ेगा, नहीं तो फिर 50% रिडक्शन होता है अगर बार्गेनिंग अच्छे से, स्किल्स अच्छी रही। तो मेरी तो बहुत ही ख़राब है, तो मैं ऐसे भी कुछ लेने वाला नहीं हूँ, बट देखने के लिए यहाँ पर, बिकॉज खाने के लिए बहुत अच्छी चीज़ें हैं। फिलहाल तो जाएंगे चाय पीने के लिए, टाइम हो गया है, इवनिंग हो गया है, तो चाय पीना तो बनता है, बिकॉज यहाँ की जो चाय है ना वो मेरे टेस्ट का है, शुगर नहीं के बराबर है। This is a new market. अभी हम लोग सब लोग पी रहे हैं गर्मी में चाय। ये देखिए सबके हाथ में, यहाँ की स्पेशलिटी है कि यहाँ कुल्हड़ में चाय मिलती है और चाय का टेस्ट सारे जगह का बहुत अमेजिंग है। बिकॉज बाकी सब जगह क्या होता है, जो चाय रहता है उसमें रहता है मिठास, बहुत ज़्यादा शुगर डालते हैं, यहाँ पर शुगर कम रहता है, बहुत ही टेस्टी चाय है। लेकिन मेरे को चाय बहुत मिस करता हूँ, आप सबको पता ही है मैं चाय बहुत पीता हूँ, इसलिए चाय से बड़ी बात है कि टेस्ट से ज़्यादा स्मेल और एक कुल्हड़ में पीने का अलग ही मज़ा आता है। इसलिए हम लोग गर्मी में भी देखो पसीना टपक रहा है लेकिन चाय ज़रूर लाइन में खड़े होके देखिए, लाइन अभी भी लगी है। बहुत ही फेमस जगह है यहाँ का जो टी स्टॉल है, मैं दिखा दूंगा, आप लोग तो विजिट करिए यहाँ पर ज़रूर। ये है हॉग मार्केट यहाँ का। तो 1874 में ये बना हुआ है और तब से चल रहा है, तो बहुत ही फेमस है। सर स्टुअर्ट हॉग के नाम पे है, सर स्टुअर्ट हॉग के नाम पे मार्केट है और ये मतलब बहुत ही फेमस है। अंदर सारी चीज़ें आपको शॉपिंग के लिए मिल जाएगी और बहुत ही पुराना विंटेज है, मतलब कोलकाता की स्पेशलिटी है, सब जानते हैं यहाँ पर। अभी अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या मिलता है। स्टुअर्ट हॉग मार्केट, मुझसे प्रोनाउंस करना नहीं हो रहा है। यहाँ पर लाइट सेटअप बहुत अच्छा है, कैमरा का बहुत अच्छा फुटेज आ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइट्स बहुत है। शौनक को इतना कुछ पता है, आई एम टेलिंग शौनक कि ये सेंटर है, तो शौनक को मैं बोल रहा हूँ यू शुड स्टार्ट अ बांग्ला ब्लॉगिंग चैनल बिकॉज यू आर टू गुड, बिकॉज उसको सब कुछ पता है यहाँ पर क्या है कैसे है, हर चीज़ की हिस्ट्री पता है। मुझे भी बहुत कुछ बताया है जो मुझे नहीं पता था, तो यहाँ पर आके तो लाइक मुझे ऐसा लगा कि मुझे सही गाइड मिला है कोलकाता घूमने के लिए कि अच्छे से एक्सप्लोर करना है। तो क्योंकि आप अगर कोलकाता ऐसे अगर मतलब कार में घूमोगे ना, बिकॉज मैं 2 दिन से कार में घूम रहा था, मुझे मज़ा नहीं आया क्योंकि रियल फील नहीं है। मेट्रो में घूमो, ट्रैम में घूमो, रिक्शा में घूमो, तब जाके आपको रियल फीलिंग आएगा कोलकाता का। तो यहाँ पर है, हम लोग तो एक्सप्लोर कर रहे हैं घूमने के लिए। और यहाँ का एक बहुत फेमस बेकरी है, क्या नाम है? जूइश बेकरी, नाहुम्स करके बेकरी है। Not mistaken, the Nahums is most probably the oldest Jewish bakery of India. अच्छा, ओल्डेस्ट जूइश बेकरी। अब तो मैं वैसे चीट तो करूँगा ही बिकॉज यहाँ अच्छी अच्छी चीज़ें खाने को मिलेगा। तो लाइट्स बहुत अच्छा है यार, मैं बहुत अच्छा दिख रहा हूँ, स्मार्ट दिख रहा हूँ मैं तो यहाँ पर। तो यहाँ पर कैसा है कि आप जैसे वो बेकरी में बहुत अल्टीमेट चीज़ें हैं जो बैशाखी है उनको पसंद है वहाँ का टाट खाना, लेकिन शौनक भी फिटनेस फ्रीक है तो मना कर रहा है, लेकिन हम लोग ज़रूर ट्राई करेंगे और मैं तो खिलाऊंगा। बेकरी आपको लाइन से दिखेंगे, बहुत अच्छे अच्छे डेजर्ट्स, और डेजर्ट्स तो मैं अलग से ब्लॉग करूँगा डेजर्ट का, बिकॉज क्या होता है कोलकाता में बहुत अच्छे डेजर्ट्स हैं। तो यहाँ पर कैसा बेकरी का हब है, हर जगह आपको बेकरी दिख रही है, आप देख सकते हैं। और खाने की बहुत अच्छी चीज़ है बिकॉज
फूड जंक्शन है एकदम, जो कोलकाता है फूड जंक्शन है। यहाँ पर आप लोग सब लोग फूडी है, दिन भर आप खाने के लिए देखेंगे। स्ट्रीट फूड भी अमेजिंग है, मैं एक्सप्लोर करूँगा धीरे धीरे। कैंडीज़ की अलग से शॉप्स है, देखिए कितने अच्छे अच्छे जो इंडियन कैंडीज़ रहती है वहाँ पर। बाकी यहाँ पर जो नाहुम्स करके हम लोग जो जा रहे हैं, दैट इज़ अ बेस्ट बेकरी। तो वहाँ पर जाके हम लोग खाते हैं, कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें शायद मिलेगी वहाँ पर खाने के लिए। बेकरी है नाहुम्स, दिस इज़ द ओल्डेस्ट बेकरी। आप देख सकते हैं अंदर जाके, देखने से ही लग रहा है विंटेज बेकरी है। खाने के लिए बहुत सारे आपको दिख जाएंगे यहाँ पर, ब्रेड्स एंड ऑल सारी चीज़ें। इसकी हिस्ट्री जानेंगे इनके ओनर के साथ बात करके। देखिए इतने सारे डेजर्ट्स, और घुस के एकदम फ्रेशनेस की खुशबू आ रही है यहाँ पर। बहुत एकदम लग रहा है सब कुछ फ्रेश फ्रेश बना हुआ है यहाँ पर, देख सकते हैं आप लोग। डेजर्ट खाने वालों के लिए तो पैराडाइस है यहाँ पर। सो राइट नाउ हम लोग है जेसिका मैम के साथ यहाँ पर। शी इज़ द ओनर ऑफ दिस बेकरी। मैम ओके, ओनर्स फ्रेंड। सो व्हेन द बेकरी स्टार्टेड, लाइक हाउ मेनी इयर्स? यहाँ पर 1902, मतलब काफ़ी पुराना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो फेमस चीज़ हम लोग खाएंगे और देखेंगे कैसा लगता है। फर्स्ट ऑफ ऑल द ब्राउनीज। अच्छा, पहले ब्राउनीज खाना है। ब्राउनीज अच्छी है यहाँ पर। और वैशाली का कुछ फेमस फेवरेट है ना, क्या है? लेमन टार्ट। तो लेते हैं और टेस्ट करते हैं पहले। अभी मैं खा रहा हूँ यहाँ का फेमस जाम टार्ट। आप देख सकते हैं, देख के मेरे मुंह में पानी आ रहा था। वैशाली ने मुझे सजेस्ट किया है, ये भी खा रही है। डाइट में थी लेकिन फिर भी खा रही है, और मैं तो डाइट में रहता ही हूँ, लेकिन खाना बनता ही एक बार। अमेजिंग फ्रेशनेस लग रहा है, बहुत ज़्यादा फ्रेश बना हुआ है, जैसे एकदम फ्रेश। जो बेकरी का, मुझे बेकरी बारे में थोड़ा सा नॉलेज है, इसलिए मुझे पता चलता है कि अगर जैसे फ्रेश चीज़ें खाओ तो कैसी खुशबू आनी चाहिए। तो बहुत ही अमेजिंग है। अभी और भी कुछ ट्राई करेंगे। ये क्या खा रहा है? ब्राउनी खा रहा है। ब्राउनी फुल चीट हो गया मेरे ख्याल से। 2000 कैलोरीज का डाइट होगा आज का पूरा। इतना बहुत कुछ खिला दिया मुझे, तो बहुत ही अमेजिंग है। आप लोग विजिट। और ये है जो फेमस है निज़ाम्स। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हुआ था, काठी रोल का इन्वेंशन हुआ था। आप देख सकते हैं निज़ाम्स रेस्टोरेंट, बहुत ही ये भी ओल्ड है। कोलकाता सिटी के जो पुराने जो रेस्टोरेंट्स हैं काफ़ी ओल्ड है, और कुछ ना कुछ इन्वेंट हुआ ही है यहाँ से। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही पुरानी बिल्डिंग भी बनी हुई है। दिस इज द कॉर्पोरेशन बिल्डिंग ऑफ कोलकाता। अच्छा, एंड दिस इज़ द कॉर्पोरेशन बिल्डिंग ऑफ कोलकाता। आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग लग रहा है यहाँ पर। अभी जाके टेस्ट करते हैं काठी रोल, क्योंकि यहाँ से इन्वेंट हुआ था, तो यहाँ तो बेस्ट ही बनेगा। तो चलते और अंदर देखते। मैंने बोला ही था आज मेरा 2000 कैलोरीज का डाइट होने वाला है। मेरा पेट भर रहा है, लेकिन देख के नई चीज़ें देख के मुझे लग रहा है कि और खाने का मन कर रहा है। तो देखते हैं अंदर चल के कि क्या क्या मिलता है वहाँ पर। अभी हम लोग खा रहे निज़ाम्स का रोल, जो मैंने बताया 1932 से स्टार्ट हुआ है। लेकिन यहाँ वेज का ऑप्शन थोड़ा कम है, बस पोटैटो और पनीर मिलता है। पनीर थोड़ा हेल्दी है, पोटैटो से तो बेटर है। तो मैंने पनीर रोल ऑर्डर किया। आप देख सकते हैं, आगे देखते हैं कैसा है। बहुत ही सिंपल प्रिपरेशन है, लेकिन बहुत ही अच्छा टेस्ट है। मतलब हर चीज़ का आपको बाइट ऑफ पनीर जो बना हुआ है वो बहुत फ्रेश है यहाँ। क्योंकि मैं साल भर पनीर खाता हूँ, तो मुझे खाते ही पता चल जाता है कैसा बना हुआ है। तो बहुत ही टेस्टी है यहाँ पर। लेकिन जो नॉन वेजिटेरियन है वो ज़्यादा इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर। चिकन मटन के लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो आप लोग विजिट करिए। नॉन वेजिटेरियन है तो आप लोगों के लिए पैराडाइज है। ठीक है, मैं अभी आराम से खाता हूँ रोल, फिर चलते हैं। फेवरेट स्नैक दैट इज़ कॉल्ड झालमुड़ी। मैं बहुत देर से सर्च कर रहा था, तो यहाँ पर बहुत अच्छा मिलता है, शौनम ने बताया। तो यहाँ पर आगे हम लोग खा रहे हैं झालमुड़ी। तो आप देख सकते हैं लो कैलोरी होता है, बिकॉज सारी चीज़ें पफ्ड रहती है। तो इससे क्या होता है, कोई ज़्यादा कैलोरीज भी नहीं और बहुत टेस्टी होता है। तो मैं खा के आपको बताऊँगी कैसा लग रहा है। फाइनली मुझे मिल गया झालमुड़ी, बहुत ही टेस्टी है, खुशबू ही इसकी अच्छी आ रही है। खा के बताता हूँ। अमेजिंग फ्रेश टेस्ट है बहुत ज़्यादा, और बहुत ही सस्ता आता है यहाँ पर। और लोग यहाँ पर चलते फिरते यहाँ पर स्ट्रीट में, ज़िंदगी बहुत बिजी है यहाँ पर, तो सब खाते हैं झालमुड़ी। आपको भी एक बार ट्राई ज़रूर करना है।
गाइस हम लोग अभी है मोहन भंडार करके जो फेमस कचौड़ी वाला है, आपने पीकू मूवी में देखा होगा, ये देखिए पोस्टर भी लगा हुआ है। तो वहाँ पर जाके देखते हैं। अमिताभ बच्चन आ चुके हैं यहाँ पर और बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग कचौड़ियाँ मिलती हैं वहाँ पर। वो देखिए अमिताभ बच्चन की फ़ोटो है, अंदर दिखाता हूँ मैं अच्छे से आपको। तो यहाँ पर क्या होता है, जो अपनी पूरी रहती है यहाँ का कचौड़ी का स्टाइल थोड़ा अलग रहता है, नॉट लाइक आर सिटी। इसमें क्या रहता है, जो पतला जो पूरी रहता है उस टाइप का रहता है, उसके अंदर स्टफिंग रहता है। तो उसके साथ में देते हैं आपको आलू की सब्ज़ी देते हैं, जो बहुत टेस्टी होता है। तो अभी पहले मेकिंग देखते हैं, उसके बाद ट्राई करके देखते हैं कि कैसा टेस्ट है। कोलकाता में कोई आता है ना, अगर जो फिटनेस फ्रीक है अगर यहाँ पर रहेगा तो फिटनेस फ्रीक रह नहीं पाएगा, क्योंकि खाने के लिए इतना अमेजिंग चीज़ है कि आपको खाने का मन ही करेगा। ये है मोहन भंडार के फेमस कचौड़ी, अमिताभ वाले, पीकू वाले। तो अब देख सकते हैं इसके अंदर कुछ स्टफिंग डली हुई है। ये अंदर से आप देख सकते हैं इसमें स्टफिंग है, साथ में है लैंगचा बोलते हैं इसको, लेकिन मतलब जैसा हमारे यहाँ गुलाब जामुन रहता है उस टाइप का प्रिपरेशन रहता है शायद उसका, बट लंबे लंबे रहते हैं। अब इसको खा के देखते हैं, साथ में आलू की सब्ज़ी, तो खा के देखते हैं कैसा टेस्ट होता है। वाह, अमेजिंग टेस्ट है। साथ में कुछ मिर्ची की चटनी नहीं हुई है, बहुत अच्छी है। मुझे तो स्पाइसी चीज़ें पसंद है। कैलोरीज पे कैलोरीज हो रही है, लेकिन मज़ा बहुत आ रहा है क्योंकि बहुत दिन बाद ऐसी चीज़ें खा रहा हूँ। अमेजिंग टेस्ट। अगर आप कोलकाता से ज़रूर विज़िट करिए यहाँ पर मोहन भंडार। मैं इसका जो एड्रेस है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप प्लीज़ विज़िट करिए और बहुत अच्छा। अब मैं खा रहा हूँ यहाँ का फेमस लैंगचा। कम्प्लीटली हॉट सर्व करते हैं यहाँ पर, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। अगर बहुत दिन बाद आप डेजर्ट खाओ तो आपको लगता है अमृत खा रहे हो। आप लोगों को पता ही होगा, ज़्यादातर लोग जो फिटनेस फ्रीक मेरा वीडियो देखते हैं आपको पता ही है, डेजर्ट हमारी किस्मत में होता नहीं, बट मैं तो अभी खा रहा हूँ, एंजॉय कर रहा हूँ, मेरा चीट डे है। और सबसे फेमस चीज़ और एक है, दैट इज़ मैंगो लस्सी, बहुत ही ज़्यादा फेमस है। साथ में आपको मिलता है मावा। तो ये आपके डे में जब आप खा पी के सब कुछ हो जाए तो डेजर्ट तो बनता ही है। और डेजर्ट खाने के लिए है यहाँ पर मैंगो लस्सी, जो लास्ट में आपको जो दिन भर आप जो थक चुके हैं घूम घाम के, उसकी जगह पे आपको क्या मिलेगा, मैंगो लस्सी, उसके बाद मावा के साथ, जो बहुत ही टेस्टी है। हम लोग चल के देखते हैं, टेस्ट करके बताता हूँ क्या। देखिए कैसा दिख रहा है। मेरे ख्याल से एक ही जो ड्रिंक है दैट वुड बी एटलीस्ट लाइक 5 to 500 कैलोरीज तो इसमें होगी मिनिमम। बस देखिए, और साथ में मावा भी पड़ा हुआ है तो थोड़ा हेल्दी भी है, आप देख सकते हैं। और बाकी मैंगो है तो थोड़ा ज़्यादा कैलोरीज में रहता है, लेकिन बहुत अमेजिंग टेस्ट है ना, ठीक है बताता हूँ। मुझे बहुत गर्मी लगी हुई थी, कम्प्लीटली ठंडा हो गया एकदम। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट है। थोड़ा शुगर हाई है लेकिन चलता है कभी कभी, बिकॉज कुछ चीट भी ज़रूरी है। अमेजिंग टेस्ट है। मैंने बहुत अच्छे से एंजॉय किया कोलकाता को। आज मेरा डे 1 था, तो डे 1 ख़त्म होते होते बहुत सारी चीज़ें मैंने खाई और बहुत अच्छी अच्छी जगह देखी है। तो कल रहेगा पार्ट 2 इसका। होप यू लाइक दिस वीडियो। इफ इट डिड देन प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। कीप पंपिंग, स्टे ब्लेस्ड।